डॉग्स को किस करना डेडली होता है। अगर आप डॉग को किस करते हो तो आपकी तो जान चली जाएगी। ऐसी बातें करते हैं वो लोग जिन्हें ये नहीं पता कि डॉग्स को किस करके आपकी लाइफ बढ़ती है। तो लॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी पर्सनल लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ सॉर्ट होती है। उसी के साथ साथ कभी भी आपको कोई मानसिक बीमारी नहीं होती, आपको डिप्रेशन नहीं होगा, एंजाइटी नहीं होगी। ये सब फायदे हैं डॉग्स को किस करने के। अगर आपके बच्चे अगर डॉग्स को किस करते हैं तो बच्चों की जो इम्यूनिटी है वो भी बढ़ती है। तो भर भर के किस करो, जब किस करो हमें टैग करना मत भूलिएगा।